नमस्कार दोस्तों, आप लोगों के बीच में मैंने एक लेकर आया है यूनिवर्सल एम्पलीफायर मशीन और US 65 BT है। ये 65 वाट की एम्पलीफायर मशीन है ये। और ये एम्पलीफायर में ऐसे इसको ऑन कर रहा हूँ, जैसे इसको ऑन कर रहा हूँ तो बहुत ये हीट हो रही है पीछे का ट्रांजिस्टर। और इतना हीट हो रही है, मैं आपको तुरंत आपको दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे हीट हो रही है। तो ये वीडियो को देखिएगा, यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर कमेंट कर दीजिए कि वीडियो अच्छा है। तो मैं इसको ऑन करने जा रहा हूं, जो कि मैं इसको प्लग में लगा चुका हूं। इसका बोर्ड को ऑन कर दिया, ठीक है। अब यहां पे ये मशीन ऑन हो चुकी है और यहां पे मैंने इसको समझिए यहां पे लगा दिया पेन ड्राइव। तो यहां पे कोई आवाज़ नहीं हो रही है। और ले चलता है मैं इसके पीछे हिस्सा पे कि इसमें क्या समस्या है। तो यहाँ पर देखिए, पहली बात इसको मैं दिखाऊँगा कि इसमें जो लगे हुए हैं ट्रांजिस्टर मोटे लोड वाली ग्रीन कलर का, तो मैं इसके काम दिखा रहा हूँ। देखिए कितना हीट हो रहा है, कितना नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे तो हम देख रहे हैं तो हीट ज़्यादा नहीं हो रहा है, फिर भी ये गल जा रही है, ठीक है। ये गल जा रही है, जो कि यहाँ पर देख लीजिए ये चमक आ रही है। और ये गाना आवाज़ नहीं आ रही है, जो कि प्ले चल रहा है, कैसेट प्ले हो रही है, चल भी रही है, कोई आवाज़ शो नहीं हो रही है। और यहाँ पे हम देख रहे हैं पीछे हिस्सा में, जो कि पीछे हिस्सा में देख रहे हैं, तो पीछे के जो ट्रांजिस्टर है बहुत ज़्यादा हीट हो रही है दोस्तों। तो मैं अभी चेक कर रहा हूँ कि कौन कौन ट्रांजिस्टर हीट हो रही है। तो ये हीट नहीं हो रही है, जो कि देखिए यहाँ पर लग गया। और इसको मैं चेक कर रही थी, ये देखिए बिल्कुल पानी की तरह बिल्कुल पिघल रहा है। देखिए पानी की तरह ये ट्रांजिस्टर पिघल रहा है, जो कि यहाँ तुरंत मैं इसको लगाया और तुरंत लगाते लगाते समझिए ये बिल्कुल पानी जैसे हो जा रहा है। देखिए ये पानी जैसे हो जा रहा है। और इसको मैं चेक कर रहा हूँ तो इसमें कोई हीटिंग नहीं है। देखिए इसमें कोई हीटिंग नहीं है, इसको मैं चेक कर रहा हूँ तो इसमें कोई हीटिंग नहीं है। लेकिन ये बहुत तेज़ हीट हो रहा है और ये भी हीट नहीं हो रहा है, एक ही ज़्यादा हीट हो रही है। इसमें क्या दिक्कत है, इसको मैं चेक कर ले रहा हूँ। तो इसको कोई हम देख रहे थे, इसमें कोई हीट नहीं हो रहा है। अब हम देखते हैं कि इसमें क्या समस्या है। तो हम इस एम्पलीफायर मशीन को लाइन काट दे रहे हैं ताकि ये इसका थोड़ा ठंडा मशीन हो जाए। तो कैमरा को मैं स्टैंड में लगा दे रहा हूँ और मैं इसको रिपेयरिंग करने जाऊँगा कैमरा स्टैंड में लगा करके। अब मैं इसको चेक करूँगा आपके सामने कि इसमें दिक्कत क्या है, मीटर से चेक करना पड़ेगा। तो थोड़ा मैं लाइट को सेटिंग कर लूँ। यहाँ पे लाइट सेट हो गया है। और अब मैं इसको चेक करूँगा कि ये देखिए मीटर है, इसको मैं यहाँ पे लगा दे रहा हूँ 20 वोल्टेज पर। और यहाँ 20 वोल्टेज पर लग गया है, DC मोड पर सेट हो चुका है। अब मैं इसमें पावर देने जा रहा हूँ। पावर देने के बाद देखते हैं कि कहाँ हीट हो रही है, कहाँ नहीं हीट हो रही है, कौन किस में वोल्टेज अधिक जा रहा है, क्या हो रहा है। तो मैं ये काले पोल को मैं ग्राउंड में लगा दे रहा हूँ, इसके काले पोल को। तो यहाँ मैं किनारे यहाँ पे लगा दे रहा हूँ ताकि ये पकड़ा रहेगा। तो इसके बॉडी के अर्थिंग में लगा दिया हूँ। देखिए यहाँ बॉडी का अर्थिंग है। और मैं इसको चेक करूँगा कि इसमें ट्रांजिस्टर जो है किस पे वोल्टेज अधिक जा रहा है, क्या समस्या है। तो अब चलते हैं, यहाँ पे हम ऑन कर दिया समझिए। तो पहले हम कलेक्टर वोल्टेज चेक कर ले रहे हैं कि कलेक्टर वोल्टेज कितना शो हो रहा है, ठीक। तो हम इसको ऑन करने जा रहे हैं, ज़्यादा हम देर तक ऑन नहीं करेंगे। तो अब इसको ऑन करने जा रहे, देखिए तो यहाँ पे मैंने ऑन कर दिया है। और इस पर वोल्टेज बहुत कलेक्टर पे कम आ रहे हैं और यहाँ पे भी कम आ रहे हैं, जो कि हम यहाँ पे देख रहे हैं। इसके बेसिक वोल्टेज 1.26 और इसका एमीटर वोल्टेज 0.38 है। अब आगे चलते हैं इसी ट्रांजिस्टर पे। तो इस पर हम देख रहे हैं एमीटर पे, बेस पर हम देख रहे हैं 1.25 और इसके कलेक्टर पे देख रहे हैं वोल्टेज 8.56 और इसके कलेक्टर पे देख रहे हैं आगे वाला। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक पार्ट देखिए, एक पार्ट हम चेक कर लिया, दूसरे पार्ट में चेक कर रहे हैं। तो दूसरे पार्ट में यहाँ लिखा दिख रहा है 9.012 और यहाँ पे इसके एमीटर पे देख रहे हैं तो एमीटर पे 0.01 और इसका बेस निकालना 8.43 और यहाँ इसके कलेक्टर पर देख रहे हैं तो 9.40 और यहाँ पे बता रहा है क्या, यहाँ पे 0.0 एमीटर पे
और इसका जो बेस होती है, बेस पे हम चेक कर ले रहे हैं। बेस पे कितना 8.45 वोल्टेज आ रहा है, शो हो रहा है दोस्तों। इसमें हम वोल्टेज को चेक कर लिए हैं। अब इसको हम देखते हैं कि इसमें देखिए वोल्टेज जो है, वोल्टेज किसी पर सही नहीं मिल पा रहा है। तो हम इसको क्या करेंगे, इसको पहले हर एक तार को मैं ओपन कर लूँगा। तो पहले हम इस तार को ओपन कर रहे हैं। तो कौन कौन तार को मैंने ओपन कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे ये तार जो है बेस का और यही बेस है और ये भी बेस है। ठीक, सारे तार ओपन हो चुके हैं। यदि ज़्यादा दिक्कत होगा चेक करने के लिए तो हम सब उतार देते हैं। हम एक एक पॉइंट को चेक कर लेंगे। ये मीटर का तार है, तो पहले हम एक भाग को हम चेक कर ले रहे हैं कि कौन कौन से इसका ट्रांजिस्टर सही है, कौन कौन से ट्रांजिस्टर नहीं सही है। तो हम इस काले पोल को मैं चेक करना इसे लगा करके। अब इसको क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पे घुमा करके सीधे हम ब्राजर रेंज पे सेट करके डायोड रेंज सेट करेंगे। और इसको मैं सेलेक्ट कर दे रहा हूँ। इसको सेलेक्ट करने के बाद मैं इसको चेक करने जा रहा हूँ। तो थोड़ा मैं इसको नज़दीक कर दिया ताकि आपको भी सही से क्लियर दिखाई दे। तो दोस्तों यहाँ पे हम देख रहे हैं नीचे बेस है और लाल पोल को मैं लगा के चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे बता रहा है 0.550 और ऊपर हम देख रहे हैं तो 0.555 बता रहा है। इसको तार को मैं घुमा ले रहा हूँ। अब काले पोल को मैं काले पोल को नीचे लगा दे रहा हूँ, लाल पोल को मैं घुमा के चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है। हम आगे चलते हैं। आगे ट्रांजिस्टर में हम चेक कर ले रहे हैं कि इसमें क्या बता रहा है। ठीक, हम आगे चेक कर ले रहे हैं। तो काले पोल को मैं बेस में लगा दिया और लाल पोल को मैंने एमीटर में लगा दिया। घुमा कर देखा, कोई इसमें शो नहीं हो रहा है। और इसको मैं तार को पलट दे रहा हूँ। अब लाल पोल से मैं एमीटर में लगा कर चेक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ बता रहा है 0.542 और यहाँ पे हम देख ले रहे हैं 0.539। तो दोस्तों इस विभाग का ये ट्रांजिस्टर है जो सही है। और इस विभाग में हम चेक कर ले रहे हैं कि इसमें क्या दिक्कत है। तो इसको मैं ओपन कर दे रहा हूँ, जो कि ये ब्लू कलर का है। ये मीटर में लगा है, इसके तार ये भी मीटर में लगा है। तो हम ऐसे चेक कर ले रहे हैं। तो एक एक चीज़ को हम ऐसे चेक कर ले रहे हैं ताकि ये डिक्लेयर मालूम हो जाएगा। दोस्तों यदि आप नए हैं चैनल में, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नया नया मिलता रहेगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो ठीक है, लाल पोल को मैं लगा दे रहा हूँ कलेक्टर में। और इसको कलेक्टर में लगाने के बाद देख रहे हैं क्या शो हो रहा है मीटर में। तो दोस्तों यह कुछ नहीं बता रहा है। तो दोस्तों मैं इसको देख रहे हैं कि इसको चेक कर रहे हैं। तो वहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है। यदि मैं तार को पलट दे रहा हूँ तो पलटने के बाद देखिए क्या बता रहा है। तो पलटने के बाद भी यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है, मतलब कि ये एक पॉइंट काम नहीं कर रहा है, एक पॉइंट काम कर रहा है, जो कि ये कलेक्टर है। इस कलेक्टर से काम कर रहा है, मीटर से काम नहीं कर रहा है। यदि हम इसको चेक कर ले रहे हैं, इसको लास्ट वाला जो ट्रांजिस्टर है, तो इसको हम चेक करने जा रहे हैं। दोस्तों देखिए लाल पोल को मैं लगाया बेस में और काले पोल को मीटर में लगा दिया हूँ। और यहाँ लगा दे रहा हूँ तो यहाँ पे 000 मतलब ये शॉर्ट बता रहा है। ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो चुके हैं, ये और ये दोनों ट्रांजिस्टर ख़राब हो चुके हैं। मतलब ये ट्रांजिस्टर को वोल्टेज तो जा रहा है, ये शॉर्ट बता रहा है, इसीलिए ये गर्म कर दे रहा है। एक पार्ट का एक पार्ट में ज़्यादा लोड पड़ जा रहा है, एक पार्ट में लोड नहीं पड़ रही है। लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये दोनों ओर के ट्रांजिस्टर है, जैसे ये और ये एक भाग हो गया, ये दोनों एक भाग हो गया। तो क्या करेंगे, ये दोनों को हम चेंज कर देंगे। क्योंकि देखिए ये जो ट्रांजिस्टर लगे हैं थोड़ा इसमें डिफरेंस है, एक ही कंपनी का नहीं है।
थोड़ा DD है, ये ML है और DD है और ये DD है। तो इसको हम क्या करेंगे, जो कि शॉर्ट है, यदि हम इसको हम एक ही कंपनी लगाएंगे तब तक ठीक चलेगा। यदि अलग अलग कंपनी का लगा देंगे तो हो सकता है एक भाग में गर्म हो और एक भाग में क्या होगा, ठंडा रहेगा। तो हो सकता है कि बार बार ये समस्या आती रहेगी। तो क्या करेंगे, इसको हम इसको निकाल करके हम दूसरा चेंज कर ले रहे हैं, ठीक है। तो इसको वीडियो का हम यहीं पर रोक दे रहे हैं और जब लगा देंगे इसके बाद हम चेक करेंगे आपके सामने। ओके दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको दिखाने जा रहा हूँ पहले कि देखिए मैं किस कंपनी का लगाने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये लिखा हुआ है CDIL और 2N 3055 और यहाँ पे देखिए PO3HV5 यहाँ भी लिखा है PO3HV5 और यहाँ भी हम देख ले रहे हैं कि इसमें क्या लिखा है। तो यहाँ भी वही लिखा है CDIL और 2N 3055 और PQ3HV5 और ये भी देख ले रहे हैं, ठीक है। ये भी देखिए यहाँ पे सारी कंपनी एक है। इसको हम एक बार चेक कर ले रहे हैं, फिलहाल में तो सही है। इसको हम चेक कर लेते हैं एक पीस, ज़्यादा हम चेक नहीं करेंगे, लंबा समय हो जाएगा चेक करते करते। देखिए चेक करते हैं कैसे, ये जो डायोड का रेंज है, ठीक, और इसको हम चेक कर ले रहे हैं कैसे। यहाँ 0.536 और यहाँ बता रहा है 0.541। तो ये दोस्तों ये सही है, कहीं ख़राब नहीं है, शॉर्ट नहीं है। इसको हम लगा दे रहे हैं। अब यहाँ पे हम वीडियो रोकने जा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैंने इस ट्रांजिस्टर को लगा चुका हूँ नया। देखिए 1 2 3 4 चारों को मैंने लगा चुका हूँ नया। मैं आपको करीब से करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए तो सारे एक ही कंपनी का दोस्तों यहाँ पे लग चुका है, ठीक है। सारे एक ही कंपनी का, जब भी आप लगाइए सारे एक ही कंपनी लगाइए दोस्तों, कभी आप परेशानी में नहीं आएंगे, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे इसके वायर जोड़ने के लिए। दोस्तों चारों ट्रांजिस्टर इसलिए मैंने निकाल दिया हूँ कि कोई इसमें ट्रांजिस्टर ख़राब भी होगा, कोई सही भी होगा। मैंने इसको जांचा इसलिए नहीं सही से कि हम क्या उसको जांच करें, क्योंकि हमें नया डालना है। और नया डालने से ये होता है कि एक ही कंपनी का रहेगी सारी ट्रांजिस्टर, तो कभी गर्म नहीं होगी, कभी हीट नहीं होगी, एक साइड में हीट नहीं होगी। कभी क्या होता है कि एक साइड में ज़्यादा लोड पड़ने की वजह से ज़्यादा हीट हो जाती है और ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाती है। तो इसकी वजह से बार बार झेलना पड़ता है लोगों का। तो हम क्या किए हैं, सारे ट्रांजिस्टर को चेंज कर दिया हूँ। अब इसके वायरिंग जो है, इसके वायरिंग करने के बाद मैं आपको चेक करके दिखा दूँगा, तो ठीक है। तो दोस्तों सारे तार को मैंने जोड़ चुका हूँ, सारे तार बिल्कुल जुड़ चुके हैं और इसमें एक भी तार टूटा हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। तो आपको मैं अच्छी तरह से दिखा दे रहा हूँ बिल्कुल करीब करके। तो सारे वायर लग चुके हैं और अब मैं क्या करूँगा, मशीन को मैं ऑन करने जा रहा हूँ, ठीक है। ये मेरे साउंड के तार है। तो दोस्तों मैंने आपको बजा के चेक कर दिया हूँ, बिल्कुल अच्छी तरह से बज रहा है। अब मैं देखता हूँ पीछे हिस्से पे कि क्या ट्रांजिस्टर हिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो आवाज़ नहीं चेक करूँगी, सिर्फ हम चेक करेंगे इसके FM को, ठीक है। ठीक है, लग गया।
दोस्तों आप देख चुके हैं कि बिल्कुल ये ट्रांजिस्टर हिट नहीं हो रहा है। यदि हिट होता तो मोमबत्ती पिघल जाती, तुरंत ट्रांजिस्टर हिट होकर ख़राब हो जाती। तो मैंने आपको चेक कर दिया हूँ, दिखा दिया हूँ। तो मेरे वीडियो बनने के लिए मैं आपको थैंक्स करता हूँ, वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। ओके, थैंक्स।